Hello students, welcome to the first online class for refrigeration and air conditioning, and today we are going to study chapter 7 air conditioning. हिंदी में हम इसे कहते हैं वातानुकूलन और आपका पहला टॉपिक है साइक्रोमेट्री, जिसे हिंदी में साइक्रोमेट्री ही कहते हैं। अब बात आती है कि व्हाट इज साइक्रोमेट्री, साइक्रोमेट्री क्या है एंड व्हाट इज इट्स इम्पोर्टेंस, हम इसे क्यों पढ़ रहे हैं। तो साइकोमेट्री इज द ब्रांच ऑफ साइंस विच डील्स विद द स्टडी ऑफ मॉइस्ट एयर, ड्राई एयर मिक्स्ड विद वाटर वेपर। साइकोमेट्री विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम शुष्क वायु, ड्राई एयर तथा जल वाष्प यानी कि वाटर वेपर के मिश्रण के गुणों का अध्ययन करते हैं। अब इसकी ज़रूरत किस लिए पड़ती है, तो हमें हमारी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मॉइस्ट एयर की प्रॉपर्टीज़ एयर कंडीशनिंग के लिए पढ़नी होती है। We are required to study the properties of moist air for air conditioning, and this study is known as psychrometry. अब जब हम एयर कंडीशनिंग करते हैं तो एयर को जैसे हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, ड्राई एयर शुष्क हवा तथा वाटर वेपर यानी कि जल वाष्प। तो एयर कंडीशनिंग के दौरान जो आपकी ड्राई एयर है वो अपना गैसीय स्टेट क्या करती है, मेंटेन रखती है, उसकी गैसीय अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं होता है। लेकिन जब हम वायु को ठंडा करते हैं यानी कि एयर को कूल करते हैं तो उसमें मौजूद वाटर वेपर यानी कि जल वाष्प कंडेंस होके यानी कि संघनन होने के बाद लिक्विड में यानी कि द्रव में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस वजह से हमें इसकी जो प्रॉपर्टीज़ में चेंज हो रहे हैं वो इसमें स्टडी करने होते हैं। तो बेसिकली सिंपली हम कह सकते हैं कि एयर कंडीशनिंग के लिए जो एयर हमें कूल करनी है उसकी जो स्टडी है, उसका जो अध्ययन है, उसे हम साइकोमेट्री कहते हैं। अब एयर कंडीशनिंग हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं प्रीवियस चैप्टर्स में। तो एयर कंडीशनिंग इज द ब्रांच ऑफ साइंस विच डील्स विद द स्टडी ऑफ सप्लाइंग एंड मेंटेनिंग डिजायरेबल इंटरनल रूम कंडीशंस ऑफ एयर फॉर ह्यूमन कंफर्ट। तो हमने पहले वैसे स्टडी किया था कि एयर कंडीशनिंग हम लोग दो तरीके से यूज़ करते हैं, इंडस्ट्रियल एयर कंडीशनिंग और कंफर्ट एयर कंडीशनिंग। तो एयर कंडीशनिंग में हम जो भी रूम का एनवायरनमेंट होता है वो हमारी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डिज़ायरेबल कंडीशन पे मेंटेन करते हैं, यानी कि हमारी आवश्यकता अनुसार मानव आराम के लिए वो हवा प्रयुक्त होनी चाहिए। अब इसे ह्यूमन कंफर्ट के लिए डिज़ायरेबल बनाने के लिए यानी कि मानव आराम के लिए प्रयुक्त बनाने के लिए इसके 4 फैक्टर्स होते हैं। पहला फैक्टर है आपका टेम्परेचर यानी तापमान। तो एक निश्चित तापमान यानी एक डेफिनेट टेम्परेचर होता है जिस पे हम कंफर्टेबल फील करते हैं। दूसरा फैक्टर आ जाता है ह्यूमिडिटी। तो ये चीज़ हमने ऑब्ज़र्व करी है, आप सभी ने ऑब्ज़र्व करी होगी कि केवल टेम्परेचर इम्पॉर्टेंट नहीं होता है। जैसे कि अगर हम लोग एग्जांपल लें रेनी सीज़न का, यानी कि बरसात के मौसम में टेम्परेचर कम होता है, तापमान कम होता है, लेकिन ह्यूमिडिटी के कारण यानी कि हमारा जो दूसरा फैक्टर है आर्द्रता, ह्यूमिडिटी के कारण हमें कंफर्टेबल नहीं रखता है। तो इसलिए हमें ह्यूमिडिटी को भी कंट्रोल करना पड़ता है, यानी आर्द्रता को भी कंट्रोल करना पड़ता है। तीसरा आ जाता है प्योरिटी यानी कि स्वच्छता। तो प्योरिटी भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अगर मान लीजिए टेम्परेचर कम होगा, तापमान कम होगा और ह्यूमिडिटी भी मान लीजिए परफेक्ट है, मगर एयर अगर प्योर नहीं है, तो अगर एयर प्योर नहीं है यानी कि स्वच्छ नहीं है तो इट विल नॉट बी कंफर्टेबल फॉर ह्यूमन। और लास्ट फैक्टर आ जाता है मोशन ऑफ द एयर यानी कि वायु की गति। तो मोशन ऑफ एयर के लिए जब हम बात करते हैं तो इसके लिए जो सबसे सिंपल एग्जांपल आपका हो सकता है आपका फ़ैन का। तो आपको पता है फ़ैन टेम्परेचर को कंट्रोल नहीं करता, ह्यूमिडिटी को कंट्रोल नहीं करता, है ना। एयर की प्योरिटी में फ़ैन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मगर वो वायु की गति यानी एयर के मोशन को इंक्रीज कर देता है। तो जब हम फ़ैन को चलाते हैं, एयर का मोशन यानी कि वायु की गति बढ़ जाती है, तो उस केस में वो हमें कंफर्टेबल फील होता है। तो इसका मतलब सिर्फ टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और प्योरिटी भी काफ़ी नहीं है, हमें मोशन ऑफ एयर को भी क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल करना पड़ेगा कि एक जब डेफिनेट अमाउंट ऑफ मोशन ऑफ एयर होगा तभी हमारे लिए वो कंफर्टेबल होगा।
तो इन चारों फैक्टर को जब हम मिलाते हैं, तापमान, आर्द्रता, स्वच्छता, वायु गति, तो इन चारों फैक्टर्स को मिलाने के बाद ही हम जो एयर कंडीशनिंग है वो कर पाते हैं।